भैया ट्रेन में चोरी आजकल नए तरीके से होने लगी है, तो अगर आप भी ट्रेन में सफर वफर करते हैं तो सावधान हो जाइए, क्योंकि कल को ये घटना आपके साथ भी घट सकती है। दरअसल मेरे एक सब्सक्राइबर ने मैसेज करके बताया कि वो एलटीटी से गोरखपुर वाली ट्रेन में लखनऊ जा रहे थे और उन्होंने अपना एक बैग सीट के नीचे रखा हुआ था। तभी एक पेंट्री वाले ने आकर वहीं अपना सामान और एक बोरी रख दी। नजर तो उस बंदे ने उस बैग पर उसी समय गड़ा लिया था। फिर रात में जब सभी लोग सोने लगे तो उस पेंट्री वाले ने अपना सामान लेने के चक्कर में भैया के बैग से उनका ब्लूटूथ नेकबैंड और मोबाइल का चार्जर ही गायब कर दिया। क्या आपके साथ भी ट्रेन में कभी ऐसी घटना घटी है? कमेंट बॉक्स में यस या नो जरूर लिखकर बताना।